सो हेलो एवरीवन, माय सेल्फ सीमा, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज मैं मैथ्स के ट्रिक्स बताने वाली हूँ बेस्ड ऑन फैक्टर्स एंड डिवाइजर। सो फैक्टर्स आप कोई भी नंबर का इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। अगर उसी की जगह अगर कोई लार्जर नंबर हो, सपोज 4 डिजिट का नंबर हो गया या 5 डिजिट का नंबर हो गया, तो उसके जब आप फैक्टर्स फाइंड करते हो तो क्या होता है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है। तो आज मैं उसका इजीएस्ट वे बताऊंगी कि कैसे आप इजीली फाइंड आउट कर सको। ओके, सो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो, चाहे वो रेलवेज हो, एसएससी हो या टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम हो, फैक्टर्स पे बेस्ड एक क्वेश्चन मस्ट है। ओके, चाहे वो आप एसएससी सीजीएल देख लो, अभी रिसेंटली उसका क्वेश्चंस देखने को मिला था। देन एनवीएस टीजीटी के एग्जाम्स हुआ था जो मैथ के, उसमें भी फैक्टर्स पे बेस्ड एक क्वेश्चन आया था। ओके, सो आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं वो देख लेते हैं। टू फाइंड टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स, ये देखेंगे कि कैसे हम लोग इजीली फाइंड आउट कर सके टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स, उस नंबर में कितने हैं, ऑड फैक्टर्स कितने हैं, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स हम इजीली कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं विदाउट फाइंडिंग द फैक्टर्स। देन सम ऑफ ऑल ऑड फैक्टर्स, सम नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स बोलो या डिवाइजर बोलो, बोथ वर द सेम थिंग। Product of factors, sum of reciprocal of factors of a number, perfect square factors of a number। कोई भी नंबर में जब उसका फैक्टर्स आप फाइंड करते हो तो उसमें कुछ परफेक्ट स्क्वायर रहता है उस फैक्टर्स में, तो वो आप इजीली कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, उसका मैं ट्रिक्स बता दूंगी। ओके, या तो परफेक्ट क्यूब ले लो, वो भी मैं इस पे बता दूंगी। ठीक है, सो अप टू द एंड इस वीडियो को देखो। सो लेट्स स्टार्ट। सो फर्स्ट वाले को पहले देख लेते हैं, इसको मैं रख कर। सो सबसे पहले क्या है, टू फाइंड टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स। कोई भी नंबर ले लेते हैं, उसका टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स बताएंगे। अब ये फैक्टर्स क्या होता है, सो फैक्टर के बारे में सबसे पहले मैं बता देती हूँ। सपोज 12 का मैं फैक्टर्स निकालती हूँ, तो फैक्टर्स वो हो गया जो जिसके मल्टीपल में ये 12 आता हो, या फिर आप बोल सकते हो 12 को वो एग्जैक्टली डिवाइड कर दे। ठीक है, तो 12 का फैक्टर्स क्या क्या हो सकता है, देखो ये एक छोटा नंबर लिए हैं हम लोग, तो इसका फैक्टर आप इजीली फाइंड कर सकते हो। क्या क्या होता है, 1 2 3 4 6 एंड 12। ठीक है, तो इसमें आप काउंट कर लो कितना नंबर ऑफ फैक्टर्स है, 1 2 3 4 5 6। तो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कोई क्वेश्चन में बोला जाए तो ये हो गया, इसके 6 फैक्टर्स होते हैं। ठीक है, अब इसी नंबर की जगह अगर मैं 4 डिजिट नंबर ले लूँ या 5 डिजिट नंबर ले लूँ, तो उसका जब आप फैक्टर्स निकालते हो तो थोड़ा टाइम टेकिंग है, थोड़ा वक्त लगता है। ठीक है, उसके लिए आप क्या करो कि कोई भी नंबर गिवन हो उसका सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन निकालो। सपोज मैं ये इसी का बता देती हूँ, 12 का आप क्या करो, प्राइम फैक्टराइजेशन निकालो। क्या होगा, देन 2 से अगेन किया, अब ये हो गया है ना। ठीक है, अब इसमें क्या देख रहे हो, ये जो नंबर्स आए हैं उसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखो, इक्वल टू 2 इंटू 2 की पावर में 2, क्योंकि 2 टाइम्स है, इंटू 3 की पावर में 1। ठीक है, अब क्या करो, ये पावर्स को आपको लेना है। सबसे पहले क्या किए, प्राइम फैक्टराइजेशन निकाले, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखे। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या है, इसकी पावर को देखो, जो भी पावर रहेगा उसमें +1 ऐड कर दो। क्या किए, 2 + 1 इंटू 1 + 1। ठीक है, अब इसको ऐड करो, क्या हो गया, 3 इंटू 2 इक्वल टू 6। तो इसमें देख रहे हो 12 का अगर मैं फैक्टर्स बोलूं तो टोटल फैक्टर क्या होता है, 6 होता है। हम लोग ऑलरेडी यहाँ देख चुके हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 फैक्टर्स होते हैं। ठीक है, तो बाय दिस मेथड आप इजीली कोई भी नंबर के फाइंड कर सकते हो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स। ओके, ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। तो मैंने क्या क्या स्टेप्स बताए ये याद रखो। सबसे पहले क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना है उस नंबर का, प्राइम फैक्टराइजेशन। सबसे पहले क्या किया, प्राइम फैक्टराइजेशन किया, उसके बाद उस जो भी नंबर्स आ रहे हैं प्राइम फैक्टराइजेशन में, राइट इन एक्सपोनेंशियल फॉर्म, राइट इन एक्सपोनेंशियल फॉर्म। ओके,
थर्ड स्टेप क्या किया, जो भी पावर आ रहे हैं उसमें +1 कर दिया, जो भी पावर है उसमें क्या कर दिया +1, ठीक है। उसके बाद क्या किया, जो भी नंबर्स आ रहे हैं, जो वैल्यू, उसको मल्टीप्लाई दी वैल्यूज, उसके बाद वो आपका रिजल्ट आ गया, ठीक है। तो क्या क्या पहला स्टेप किए, प्राइम फैक्टराइजेशन किया, राइट इन एक्सपोनेंशियल फॉर्म, पावर को ऐड किया, देन मल्टीप्लाई दी पावर्स, ओके, मल्टीप्लाई दी पावर्स। सपोज और एक एग्जांपल ले लेते हैं, 60 ले लेते हैं, 60, ठीक है। इसका मैं बोलूंगी आप फैक्टर्स निकालो, तो सबसे पहले क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन। तो प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं, क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या क्या आ गया, 2 टू द पावर 2, ठीक है, 2 2 है, 3 इंटू 3 है, इंटू 5 है, ठीक है। तो इसमें क्या देख रहे हो, 2 के पावर में 2 है और 3 के पावर में 1 है, 5 के पावर में 1 है। तो अब इसके पावर्स को देखना है, ये वाले नंबर्स को पावर में क्या करना है, +1 कर देना है, +1 कर दिए, इसमें भी अब +1 किए तो क्या हो गया, इसमें 3 हो गया, ये 2 हो गया और ये क्या हो गया, ये भी 2 हो गया। अब इसको सिंपली मल्टीप्लाई कर दो 12। तो आप जब भी 60 का जब फैक्टर्स निकालोगे ना तो 12 फैक्टर्स आएंगे, आपको ये फैक्टर्स निकालने की जरूरत नहीं पड़ी, आप इजीली इससे फाइंड आउट कर लिए, ठीक है। ये हो गया। इसी तरह आप 4 डिजिट का नंबर ले लो, 5 डिजिट का नंबर ले लो, आप उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अब देखते हैं टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स कैसे निकालते हैं। ये तो हमने देखा कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कैसे। अब देखते हैं टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स। सबसे पहले देखते हैं ऑड फैक्टर्स, ठीक है। ऑड फैक्टर्स ये कैसे फाइंड आउट करते हैं। अब देखो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स हमने देखा, अब है टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स। ऑड फैक्टर्स बोला है कि तो अब जो भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन, इसमें वही सेम प्रोसेस है, मैं इसी क्वेश्चन में बता देती हूँ। जो भी ऑड फैक्टर्स होंगे ना, अब जो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में आपने जो निकाला है, अब इसका ऑड नंबर देखो, ऑड नंबर क्या है। अब इसमें देखो ऑड नंबर सिर्फ 3 है ना, 3 इज द ओनली ऑड नंबर इन दिस। तो 3 के पावर में क्या है, 1 है, 1 + 1 क्या है 2। अगर मैं बोलूं टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स इन 12, तो वो कितना है, 2 ऑड फैक्टर्स निकलेंगे, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर इन 12 में कितने ऑड फैक्टर्स है, हमने क्या किया, सेम प्राइम फैक्टराइजेशन वैसे ही करना है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखा हुआ है ऑलरेडी। अब इसमें ऑड नंबर को देखो, ऑड क्या है, 3 है, 3 के पावर में क्या है, 1 + 1, ठीक है, पावर 1 + 1 कर दिया, तो वो क्या आ गया 2। तो इट मींस टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स इन 12 कितना निकलेंगे, 2, ठीक है। अब हम लोग इसको चेक भी कर सकते हैं, आप यहाँ फैक्टर्स देख रहे हो, निकला हुआ है। ऑड फैक्टर्स क्या बोला, 2 है, इट मींस ऑड 2 नंबर होना चाहिए। तो देखो ऑड क्या है, एक 3 है और एक 1 है, ठीक है। सो ये फाइंड हो गया, है ना। उसी तरह हम 60 में देखते हैं, 60 में भी सेम प्राइम फैक्टराइजेशन ऑलरेडी किया हुआ है। अब देखो ये नंबर, तो सिर्फ ऑड वाले नंबर को देखो, है ना, ऑड वाले नंबर में उसका पावर को देखो, ये 1 है, इसमें भी 1 है, तो +1 कर दिया, +1 कर दिया, तो 1 + 1 2 इंटू 1 + 1 2 इक्वल टू क्या आ गया 4। तो टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स इन 60 इज 4, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स इन 60, कितने ऑड फैक्टर्स होंगे, 4। मैं इसका फैक्टर्स भी निकाल के आपको शो कर देती हूँ। सपोज 60 है, तो इसका हमने कितना निकाला था ऑड फैक्टर्स, 2 टू द पावर 2 है, इंटू 3 टू द पावर 1 इंटू 5 टू द पावर 1, है ना। क्या था, 2 + 1 3, 1 + 1 2 और 1 + 1 2, 12। तो टोटल फैक्टर्स हमने कितना फाइंड किया था, 12। तो इट मींस टोटल 12 फैक्टर्स होंगे, तो वो निकाल लेते हैं। 1 होगा, 2 3 4 5 6 10
12, 20, देन 30, 15 भी होगा, है ना, और 60, यही सब फैक्टर्स हो सकते हैं। फैक्टर्स कितने होंगे? 12 होंगे। तो काउंट कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ठीक है। और इधर पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर जो 60 के होंगे वो 4 होंगे। हमने फैक्टर्स पहले निकाला भी नहीं था और हमने ये पता लगा लिया कि 4 ऑड फैक्टर्स होंगे, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं, 1 2 3 4, ठीक है। तो इसमें देख रहे हो ऑड फैक्टर्स कितने हैं? 4 हैं। और आपको विदाउट फाइंडिंग द फैक्टर्स अब इससे ये मेथड से पता लग गया कि ऑड फैक्टर्स कितने हैं? 4 हैं, ठीक है। टू फाइंड टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स, ठीक है। अब इसी दो क्वेश्चंस में देख लेते हैं। जैसे अब मैंने ऑड फैक्टर्स निकालने बताए, कोई भी फैक्टर्स, कोई भी नंबर का आप टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स बता सकते हो, ऑड फैक्टर्स बता सकते हो, ठीक है। तो इवन फैक्टर्स में क्या है? टोटल फैक्टर में आप ऑड फैक्टर माइनस कर दो, इवन फैक्टर निकल जाएगा, है ना। तो आप ये कर सकते हो। तो इसका मैंने टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कैसे निकालने बताया था, कितना है? तो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स ये कैसे निकाले थे? ऑड नंबर को देखे थे, है ना। 3 था तो 3 के पावर में 1 है, तो 1 + 1 क्या हो गया? 2, ठीक है। अब देखो ये नहीं है कि इवन फैक्टर्स में आप इवन वाले नंबर को देखोगे, ठीक है, ऐसा नहीं है। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स आप इससे निकालने सीख गए हो, ऑड फैक्टर्स निकालना सीख गए, दोनों को माइनस कर दो, इवन फैक्टर निकल जाएगा, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स इक्वल टू टोटल नंबर ऑफ फैक्टर आपको पता है क्या है? 6। ऑड फैक्टर पता है कितना है? 2। तो इवन फैक्टर कितना आ गया? 4, है ना। सो ये हो गया टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स, कौन से नंबर का? ऑफ 12, ठीक है। 4। आप इसको चेक कर सकते हो, देखो इसमें टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स मैंने क्या बताया? 4 होते हैं। आप ये देख लो, 1 2 3 4, ठीक है, हो गया। इसी तरह ये इस पे भी देख लेते हैं। देखो 60 का हमने फैक्टर्स, ये आपको निकालने की जरूरत नहीं है, मैं ये इसलिए लिख दी हूँ ताकि आप लास्ट में आप इसको इसमें इससे चेक कर सको, ठीक है। तो देखो इसमें मैंने ये बताया था टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालने का तरीका, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स, ठीक है। तो इसमें क्या देख रहे हो? पावर को +1 कर देते हैं, तो +1 हो गया 3, 1 + 1 2, 1 + 1 2, और तीनों को क्या किया? मल्टीप्लाई कर दिया, ये हो गया टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स, ठीक है। अब टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स मैंने क्या बोला था कि ऑड वाले नंबर को देखो, 3 है और 5 है। इवन वाले को, ये नहीं कि आप इवन वाले को देखो, वैसे नहीं करना है। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर आपको पता है, ऑड फैक्टर भी निकालने का आपको पता है, दोनों को माइनस कर दो, इवन आ जाएगा, है ना। टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स ऑफ किसका निकाल रहे हैं हम लोग? 60 का निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या किए थे कि इस पे ऑड वाले को देखते हैं, 3 के पावर में 1 है, एक ही 3 है, 5 के पावर में 1 है, तो 1 + 1 2, और इधर हो गया 1 + 1 2, तो 4 आ गया था ऑड फैक्टर्स, और टोटल है 12। 12 - 4 क्या हो जाएगा? इवन फैक्टर्स, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स ऑफ 60 इक्वल टू टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने हैं? 12 है, माइनस टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स, ठीक है, 4। तो इसको माइनस किया, ये क्या आ गया? 8, ठीक है। तो देख रहे हो इजीली इससे फाइंड आउट हो गया टोटल नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स। हम लोग चेक कर लेते हैं कि 8 इवन फैक्टर्स होते हैं कि नहीं। तो देख रहे हो 1 2 3 4 5 6 7 8, है ना। 8 इवन फैक्टर्स हो गए। ऑड फैक्टर्स कितने हैं? 4।
1 2 3 4, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स। सो नेक्स्ट है टू फाइंड सम ऑफ ऑल फैक्टर्स, ठीक है। कोई एक नंबर एग्जांपल ले लेते हैं, उसका सम ऑफ ऑल फैक्टर्स निकाले, इट मींस दैट उसके जितने भी फैक्टर्स होंगे उसका सम क्या होगा। तो हम लोग फैक्टर्स निकाले बिना ही कोई नंबर का सम ऑफ ऑल फैक्टर्स बता सकते हैं। तो लेट अस टेक एन एग्जांपल। तो सपोज 10 ले लिया, कोई भी आप निकालो सम ऑफ ऑल फैक्टर्स। सबसे पहला स्टेप है प्राइम फैक्टराइजेशन करो। तो 10 का प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे क्या आएगा, 2 5 10, ठीक है। अब इसको क्या करो, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखो, 2 की पावर में 1 इंटू 5 के पावर में 1, ठीक है। अब क्या करना है, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स ऑफ, किसका लिए हम लोग, 10 लिए, इज इक्वल टू। अब देखो इसमें क्या है, 2 है और 5 है, तो उसको यहाँ लिख दो, न्यूमरेटर में 2 - 1 और डेनोमिनेटर में भी सेम 2 - 1 इंटू 5 - 1 डिवाइड बाई 5 - 1, ठीक है। क्या किया, पहले प्राइम फैक्टराइजेशन किया, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखा। अब जो भी नंबर है, चाहे वो इंटू 7 रहता है, इंटू 3 कुछ भी रहता है, ऐसे ही करके आप मल्टीप्लाई में लिखते जाते हैं, ओके। अब ये लिख दिए। अब देखो इसके पावर में क्या है, 1 है, इसके पावर में 1 है, तो 1 + 1 कर दो। अब 1 + 1 क्या हो जाएगा, 2। अब देखो ये जो न्यूमरेटर वाला पार्ट है ना, इसके 2 के पावर में 2 लिख दो। 2 क्यों लिखा, क्योंकि 1 + 1 2 हुआ, ठीक है। अब इसके पावर में 1 + 1 क्या होगा, 2, तो यहाँ भी 2 लिख दो आप। अब इसको सॉल्व करते हैं, क्या हो जाएगा, 2² 4 - 1 डिवाइड बाई 1 इंटू ये क्या हो जाएगा, 25 - 1 बाई 4, ठीक है। तो ये सॉल्व करो इसको, 3 इंटू 24/4, क्या ये आ जाएगा, 18, ओके। अब क्या देख रहे हो, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स ऑफ 10 जो आएगा, जो भी इसके फैक्टर्स निकलेंगे उसका सम जो होगा 18 होगा। तो हम लोग चेक कर लेते हैं 10 का क्या क्या फैक्टर्स हो सकता है। 1 हो सकता है, 2 हो सकता है, 5 के टेबल में आता है 10 और 10 के टेबल में आता है। हमने क्या निकाला, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स कितने होते हैं, 18। यहाँ अब ऐड करके देखो, 15 17 + 1 18 आ गया। देख रहे हो, विदाउट फाइंडिंग द फैक्टर्स आप सम ऑफ ऑल फैक्टर्स निकाल सकते हैं कोई भी डिजिट का, कोई भी नंबर का, चाहे वो 2 डिजिट हो, 3 डिजिट नंबर हो, 4 डिजिट, 5 डिजिट, एनी नंबर, ओके। जैसे पहले मैंने एक एग्जांपल लिया था 12 का, वो भी एक देख लेते हैं। इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करो सबसे पहले आप, क्या आ गया, 2 to the power 2 इंटू 3 to the power 1, ठीक है। तो इसमें सम ऑफ ऑल फैक्टर्स क्या करना है, 2 - 1 by 2 - 1 इंटू 3 - 1 by 3 - 1, सेम एज इट इज ऐसे लिख दो। अब इसके पावर देखो, जो भी पावर है +1 कर दो, 2 + 1 3, अब इसके पावर में यहाँ आ जाएगा 1 + 1 2, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, 8 - 1 7 और by 1, और इधर हो गया 8/2, इसको सॉल्व करो तो ये हो गया 28। सो ये आ गया सम ऑफ ऑल फैक्टर्स। ठीक है, 28 सम ऑफ ऑल फैक्टर्स ऑफ 12। तो इसको हम लोग चेक भी कर लेते हैं, 12 का क्या क्या फैक्टर्स लिए थे हम लोग, 1 2 3 4 12, 6 रह गया, और हाँ, तो ये 6 फैक्टर्स होते हैं टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स। तो इसमें हमने क्या बताया कि सम ऑफ ऑल फैक्टर्स 28 होते हैं, तो इसको ऐड कर लेते हैं। तो देख लो, ये हो गया आपका 18, 18 + 2 20, 20 प्लस ये हो गया 7, 27 और +1 28 हो गया। ठीक है, सम ऑफ ऑड फैक्टर्स, ऑड फैक्टर्स देखते हैं। ठीक है, हमने यहाँ क्या निकाला है, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स, इसमें भी इधर सम ऑफ ऑल फैक्टर्स। अब देखो, सम ऑफ ऑल ऑड फैक्टर्स ऑफ कौन सा नंबर है, 10 है। ठीक है, ये निकालना है। तो देखो इसमें क्या करना है, जैसे हम लोग
जब टोटल नंबर ऑफ ऑड फैक्टर्स निकाल रहे थे तो क्या कर रहे थे, ऑड वाले नंबर को देख रहे थे। उसी तरह इसमें भी सम ऑफ ऑल ऑड फैक्टर्स निकालोगे तो ये जो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में आप निकाले हो वो सिर्फ ऑड वाले नंबर को देखो। ऑड क्या है दोनों में, सिर्फ 5 है, ठीक है, तो 5 वाले को लेना है, 5 माइनस 1, 5 माइनस 1। अगर और कोई ऑड रहता तो उसको भी लेते, सिर्फ ऑड वाले को, ठीक है। अब क्या किए, इसके पावर में देखो क्या 1 प्लस 1 क्या होगा, 2 होगा, तो इसीलिए इसके पावर में 2 लिख देंगे, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, 5 स्क्वायर क्या हो जाएगा, 25 माइनस 1 बाई 4, तो ये हो गया 24 बाई 4 इक्वल टू 6। सो टोटल नंबर ऑफ सम ऑफ ऑल ऑड फैक्टर्स ऑफ 10 क्या हो गया, 6। ऑड फैक्टर्स क्या का सम 6 आएगा, तो इसमें चेक कर लेते हैं ऑड फैक्टर्स क्या क्या है, ये है और ये है, इसका सम 5 प्लस 1 6। यस, आवर आंसर इज करेक्ट। ओके, सो ये हो गया। इस क्वेश्चन में भी देख लेते हैं, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स हमने निकाला है, सम ऑफ, हम लोग सिर्फ ऑड वाले को देखेंगे। ऑड क्या है, सिर्फ 3 ऑड है, तो 3 को देखेंगे तो क्या हो जाएगा, 3 माइनस 1 बाई 3 माइनस 1, ये किया। उसके बाद क्या करना है, जो भी इसके पावर में है, 3 के पावर में है, 3 ऑड वाले निकाल रहे हैं तो 3 प्लस 1 करेंगे, तो 3 प्लस 1 क्या होगा, 2, तो इसके पावर में 2 आ जाएगा। ये अब इसको सॉल्व कर दो, 9 माइनस 1 और ये हो गया 2, दैट इज 8 बाई 2 4, ठीक है। तो सम ऑफ ऑल ऑड फैक्टर्स ऑफ 12 क्या आ गया, 4। हम लोग चेक कर लेते हैं ऑड फैक्टर्स, देख रहे हो 12 के ये सारे फैक्टर्स हैं। ऑड फैक्टर्स क्या क्या हैं, 1 है, 3 है और कुछ है क्या, तो 3 प्लस 1 क्या आ गया, 4, तो ये देख रहे हो इससे निकल गया। सम ऑफ इवन फैक्टर, जैसे हम लोग ऐड करके इसमें देख रहे थे कि ये आ गया था ऑड फैक्टर्स, उसी तरह इवन फैक्टर्स। इवन फैक्टर्स में मैंने पहले ही बताया है कि क्या करना है, इवन फैक्टर्स में टोटल नंबर, सम ऑफ ऑल फैक्टर्स आपको पता ही है, ऑड फैक्टर्स आपको पता है, तो दोनों को माइनस करो, इवन फैक्टर्स आ जाएगा, ठीक है। इसी क्वेश्चन को देख लेते हैं। सो फैक्टर्स ऑफ 10 का लिए तो 10 ही यूज देख लेते हैं, ठीक है। तो क्या करना है, सम ऑफ ऑल इवन फैक्टर्स, आपको सम ऑफ ऑल फैक्टर्स पता ही है, टोटल ऑड भी पता है, दोनों को माइनस कर दो, दैट इज 18 माइनस 6 क्या हो जाएगा, 12, ठीक है। ये क्या आ गया, सम ऑफ ऑल इवन फैक्टर्स। हम लोग चेक कर लेते हैं, तो देख रहे हो इवन क्या क्या है, 2 है और 10 है, इसका सम किया 10 प्लस 2 12, ठीक है। ये आ गया आपका वैल्यू। टू फाइंड प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स, में भी फैक्टर्स होंगे, उसका प्रोडक्ट फाइंड करना है। तो बाय द ट्रिक्स मैं बताती हूँ, लेट्स टेक एन एग्जांपल। 10 कोई एक नंबर है, उसका प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स निकालना है, तो सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन आप करो। उसका प्राइम फैक्टराइजेशन किए तो कुछ नंबर्स आएगा, उसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख दो, सपोज a टू द पावर n एंड b टू द पावर n आ गया, इस टाइप से आ गया मान लो। तो अब क्या करो, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स के लिए उसकी पावर में आप क्या लिख दो, ये जो n है, जो नंबर का निकालना है प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स, उसके एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ये जो पावर आ रहा है, इसको क्या करो, m प्लस 1 मल्टीप्लाई n प्लस 1 बाई 2। ये जो आप निकालते हो m प्लस 1 n प्लस 1, ये क्या होता है, नंबर ऑफ फैक्टर्स, इट मीन्स इज इक्वल टू, यही हो गया। सबसे पहले उसका आप नंबर ऑफ फैक्टर्स निकालो, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स जो भी आएगा डिवाइड बाई 2 कर दो, और उसके पावर किसके पावर में है, n के पावर में है ये, तो यही आपका प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स निकल जाएगा, ठीक है। तो कोई एग्जांपल ले लेते हैं, सपोज 10 हो गया, 10 का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, क्या आएगा, 2 टू द पावर 1 इंटू 5 टू द पावर 1, ठीक है। अब प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स अब निकालते हैं, 10 का क्या क्या हो जाएगा, इक्वल टू क्या है, जो नंबर है n उसको ले लेना है 10, 10 की पावर में क्या है, नंबर ऑफ फैक्टर्स, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स जो सबसे पहले मैंने बताया तो वो निकालना है। तो 1 प्लस 1 और ये 1 प्लस 1 क्या हो जाएगा, 2 इंटू 2
और बाई 2 कर देना है। 1 + 1 और ये 1 + 1 दोनों को मल्टीप्लाई किया, नंबर ऑफ फैक्टर्स आ जाएंगे, डिवाइड बाई 2। तो 10 की पावर में क्या आ जाएगा 4/2 दैट इज 2 इक्वल टू 100। तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स 10 का जो भी फैक्टर आएगा उसका जो प्रोडक्ट करोगे उसकी क्या वैल्यू आएगी 100। तो हम लोग उसको चेक कर लेते हैं। 10 का क्या क्या फैक्टर होता है 1 2 5 10। ठीक है, अब इसका प्रोडक्ट निकालने बोला गया तो इसको मल्टीप्लाई करो, 10 5 = 50, 50 × 2 100। तो आप देख रहे हो ये निकल गया है ऑलरेडी। इट मीन्स प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स ये सही है, करेक्ट है। सो जैसे हमने अभी देखा था कि सम ऑफ फैक्टर्स निकालना सीखे थे, उसी तरह सम ऑफ जो भी फैक्टर्स होगा उसका रेसिप्रोकल करेंगे और उसका सम हम लोग को निकालना है क्या होगा। तो लेट अस टेक एन एग्जांपल। सपोज कोई नंबर ले लिया n = 24। ठीक है, अब क्या करना है सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स। इट मीन्स क्या हो गया कि इसके कितने फैक्टर्स हो जाएंगे, इसके फैक्टर क्या क्या होंगे 1 2 3 4 6 12 24 8 भी होगा, है ना। तो कितने नंबर ऑफ फैक्टर्स हो गए 1 2 3 4 5 6 7 8। ठीक है, 8 टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स मैं बोलूं तो ऑफ मतलब जितने भी फैक्टर्स है ना उसका रेसिप्रोकल कर दो। 1/1 1/2 प्लस 1/3 प्लस 1/4 प्लस 1/6 प्लस 1/8 ओके प्लस 1/12 प्लस 1/24। 1 2 3 4 5 6 7 8। यही बोला गया है कि सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स ऑफ अ नंबर निकालो। तो ये क्या हो जाता है डिवाइड करोगे तो ये एलसीएम आ जाएगा 24 और जो ऊपर वाला टर्म होगा क्या होगा 24 होगा, 12 आएगा प्लस 8 प्लस 6 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 2 प्लस 1 इस तरह से आ रहा है। तो इसमें क्या देख रहे हैं क्या आ रहा है सम ऑफ फैक्टर्स डिवाइड बाय वो नंबर क्या है n, है ना। तो ये फॉर्मूला आपका निकल गया क्या कि टू फाइंड सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स निकालने के लिए क्या करो सम ऑफ फैक्टर्स निकालो। सम मैंने जैसे निकालने सिखाया वो निकालो, डिवाइड कर दो वही नंबर से, तो वो क्या आ जाएगा सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स। ठीक है, तो लेट अस टेक एन एग्जांपल। इसी का देख लेते हैं 24 का सम ऑफ फैक्टर्स सबसे पहले निकालते। सबसे पहले क्या करना है 24 का हम लोग इसका क्या करना है प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा इसको क्या करेंगे एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखेंगे। 2 के पावर में 2 कितने टाइम्स है 3 इंटू 3 के पावर में 1। तो सम ऑफ फैक्टर्स कैसे निकालते हैं ये नंबर को ले लेते हैं 2 - 1/2 - 1 इंटू 3 - 1/3 - 1। अब ये क्या है जो भी पावर में +1 कर दिया तो 3 + 1 क्या हो जाएगा 4 और इधर क्या है 1 + 1 ये क्या हो जाएगा 2। अब इसको सॉल्व करते हैं। ये क्या निकल रहा है सम ऑफ फैक्टर्स ओके ऑफ किसका निकाल रहे हैं हम लोग 24 का। तो इसको सॉल्व करो 2 to the power 4 क्या हो जाएगा 1 और ये क्या हो जाएगा 9 - 1/2। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं तो ये क्या आ जाएगा 15 इंटू 8/2। सो ये क्या आ गया 60। तो आप क्या देख रहे हो सम ऑफ फैक्टर्स ऑफ 24 60 आ गया। आपका क्या निकालना है सम ऑफ रेसिप्रोकल, तो इसका क्या फॉर्मूला था ये वाला। ठीक है, तो सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स कैसे निकालेंगे सम ऑफ फैक्टर्स निकल गया 60 और डिवाइड बाय n। n क्या है ये हम लोग 24 का निकाल रहे हैं तो बाई 24 कर दिया। इसका इससे आप फाइंड आउट कर सकते हो, इसको कैंसिल कर दो 12 से, 12 2 टाइम्स 12 5 टाइम्स
दैट इज 2.5। ठीक है, तो सम ऑफ रेसिप्रोकल ये क्या आपका निकल गया, सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स। ठीक है, तो सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स हम लोग किसका निकाले 24 का, तो उसका क्या फॉर्मूला है, सम ऑफ फैक्टर्स निकालिए डिवाइड बाय n। तो जैसे देख रहे हो इसका जब आप सम करके ये डिवाइड करोगे ये 2.5 आएगा। तो अब ये सब आपको निकालने की जरूरत नहीं है, मैं ये बस फॉर्मूला डिराइव करने आपको बता दी थी। ओके, आपको सिंपली क्या करना है, सम ऑफ फैक्टर्स निकालिए डिवाइड बाय n। सम ऑफ फैक्टर्स इस मेथड से निकालो और डिवाइड बाय 24, ये आपका निकल गया सम ऑफ रेसिप्रोकल ऑफ फैक्टर्स। ओके, टू फाइंड परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर ऑफ अ नंबर, कोई भी नंबर में कितना स्क्वायर फैक्टर आ रहे हैं, परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर। सो 16 के क्या क्या फैक्टर्स होंगे, 1 से 1 के टेबल पे आता है 16, 2 के टेबल में आता है, 4 के टेबल में आता है, 8 आता है, देन 16 के टेबल में आता है। ठीक है, तो ये सारे फैक्टर्स हो गए। अब ये परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, देखो ये 4 है और ये 16 है। ठीक है, ये परफेक्ट स्क्वायर है, मतलब ये क्या है 2 का स्क्वायर है, ये 4 का स्क्वायर है, तो ये है ना। तो अगर मैं 16 में बोलूं कि कितने परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स हैं 16 में, तो 1 2 3। तो परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स इन 16, परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स इन 16 इक्वल टू कितने परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर है, 3 है। ठीक है, अब देखो ये स्मॉलर नंबर है तो आपका इसका फैक्टर्स निकाल दिए। अब इससे आप देख के पता कर सके कि कितने परफेक्ट स्क्वायर है। इसकी जगह अगर कोई लार्जर नंबर रहता तो क्या करते, देखो इसका ट्रिक क्या है, कोई भी नंबर रहेगा ना, सपोज ये 16 है, सेम अब क्या करना है 16 का जो भी नंबर है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन करो। तो 16 का जैसे क्या हो जाएगा 2 8 टाइम्स, 2 4 टाइम्स, 2 2 टाइम्स। तो इसमें क्या है 2 कितने टाइम्स आया 4, तो 2 के पावर में 4। ठीक है, ऐसा आ गया, प्राइम फैक्टराइजेशन की है, एक्सपोनेंशियल डी प्राइम बेस पावर बाय 2। ठीक है, जो भी नंबर आएगा, कोई नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन आप निकाल लो। तो ये क्या आ गया 2, देख रहे हो 4 टाइम्स है, तो ये लिख दिए 2 टू द पावर 4। ठीक है, अब क्या करना है, जो भी इसका प्राइम फैक्टराइजेशन में नंबर आएगा, जो प्राइम बेस होगा उसके पावर में जो नंबर होगा उसको डिवाइड बाय 2 कर दो। जैसे यहाँ 4 है, डिवाइड द प्राइम बेस पावर बाय 2। जैसे 4 है, 4 बाय 2 कर दिया और उसमें 1 ऐड कर दो। ठीक है, divide the prime base power by 2 and add 1 and add by 1। ठीक है, तो ये क्या आ गया 4 by 2, 2 plus 1 equal to 3। तो देख रहे हो, अगर मैं बोलूं परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स ऑफ अ नंबर, इसमें कितने हैं, तो 3 है। हम लोग ऑलरेडी यहाँ देख चुके हैं 1 2 3। ठीक है, सो नेक्स्ट कोई एग्जांपल ले लेते हैं 90। ठीक है, क्या करना है, सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे, उसके बाद क्या क्या आ गया 2 टू द पावर 1 इंटू 3 2 टाइम्स है, 3 का स्क्वायर इंटू 5 1 टाइम है, तो 5 के पावर में 1। ठीक है, अब क्या मैंने बोला कि जो भी प्राइम बेस की जो पावर में होगा उसको डिवाइड करना है बाय 2। क्या मैंने बोला, डिवाइड। सो इसमें प्राइम बेस क्या क्या है, ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है। अब इसके पावर में क्या है, जो भी पावर में डिवाइड बाय 2 करेंगे तो 1 बाय 2 और प्लस 1 कर देंगे। उसके बाद ये भी है, तो फिर मल्टीप्लाई में 2 बाय 2 प्लस 1। अब इसमें क्या आ गया 1 बाय 2 प्लस 1। इसमें और एक चीज आप ध्यान रखो कि कोई भी अगर जैसे सपोज डिवाइड कर रहे हो उसमें कोई डेसिमल नंबर आ जाता है, सपोज इस टाइप से आ गया 2.5। ठीक है, इस टाइप से नंबर आ गया, तो आप क्या करो, इसका डेसिमल वाले पार्ट को इग्नोर करना है, जो इंटीग्रल पार्ट है 2 ये वाला, इसको आपको लेना है। तो इसमें जैसे देखो 1 बाय 2 है, इसका जब आप करोगे तो 0.5 आएगा।
तो डेसिमल पार्ट नहीं लेना है, तो ये क्या हो गया 0 प्लस 1। अब इसको डिवाइड करो तो क्या होगा 1 प्लस 1 और ये हो गया 0 प्लस 1। ठीक है, तो ये आ गया 1 इंटू 2 इंटू 1, तो ये क्या आ गया 2। ठीक है, इट मीन्स परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स 90 में कितने होंगे, 2 परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स हैं। ठीक है, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। कैसे चेक करेंगे, 90 है, 90 का क्या क्या फैक्टर्स होगा वो निकाल लेते हैं और उसमें देखते हैं परफेक्ट स्क्वायर 2 है या 2 से ज्यादा है। ठीक है, तो क्या क्या फैक्टर्स हो जाएगा 1 2 3। ठीक है, तो इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स मैंने लिख दिए। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स आपको निकालने आता ही है। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कैसे निकलते हैं, जो भी पावर में रहे प्लस 1 कर देते हैं, तो 1 प्लस 1 2 है, तो 2 प्लस 1 और मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा, और एक चीज है 1 1 प्लस 1 मल्टीप्लाई कर देते हैं। 2 इंटू 3 इंटू 2 क्या हो गया 12। ठीक है, तो 12 टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स होंगे। क्या हमने 12 निकाला है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 फैक्टर्स निकल गए। हम लोग को क्या चेक करना था, परफेक्ट स्क्वायर 2 है कि नहीं, क्योंकि हमने यहाँ 2 निकाला है। ठीक है, तो इसमें देखो ये तो है परफेक्ट स्क्वायर, 1 स्क्वायर है, एक ये है 3 स्क्वायर, और है क्या, नहीं है। इट मीन्स 2 परफेक्ट स्क्वायर हो गए, परफेक्ट स्क्वायर फैक्टर्स हो गए 90 के। तो ये आपका इजी मेथड हो गया। सबसे पहले एक एग्जांपल ले लेती हूँ जिसका परफेक्ट क्यूब फैक्टर्स निकालना है। सपोज n इक्वल टू दिया हुआ है आपका 9 टू द पावर 9। ठीक है, इसका आपको निकालना है परफेक्ट क्यूब। तो इसके लिए क्या करोगे, इसको सबसे पहले प्राइम नंबर के फॉर्म में लिखोगे। इसको ऐसे लिख सकते हो 3 की पावर में 18। ठीक है, अब क्या मैंने बोला, डिवाइड दी प्राइम बेस पावर बाय 3 एंड ऐड बाय 1। अब जो भी प्राइम नंबर्स आएगा उसका बेस को क्या करो, डिवाइड बाय 3 करो, तो 18 है बाय 3 और प्लस 1 कर दो। ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा 6 प्लस 1 दैट इज 7। ओके, सो जब इसका आप निकालोगे फैक्टर्स, उसमें परफेक्ट क्यूब कितने होंगे, 7 परफेक्ट क्यूब होंगे। ठीक है, एक और एक एग्जांपल देख लेते हैं। पावर 9 इंटू 3 इंटू 5 इंटू 7, इस तरह इसका निकालना है कि कितने परफेक्ट क्यूब फैक्टर्स होंगे। तो क्या मैंने बोला कि जो भी प्राइम बेस होगा उसका जो पावर होगा डिवाइड बाय 3 करो प्लस 1, तो 9/3 प्लस 1। ठीक है, इसमें भी सेम जो डेसिमल पार्ट है वो नहीं लेना है, ओनली इंटीग्रल पार्ट लेना है। तो 7/3 प्लस 1, 4/3 प्लस 1, और ये हो गया 3/3 प्लस 1। ओके, सो ये क्या आ जाएगा 3 प्लस 1, ये क्या आ जाएगा। इसको जब आप डिवाइड करोगे ये तो 2 पॉइंट समथिंग आएगा, तो 2 लेना है, पॉइंट डेसिमल वाला पार्ट नहीं लेना है। तो ये भी करोगे आप तो 1 पॉइंट समथिंग आएगा, तो 1 लेना है, और ये आ गया 3 प्लस 1 प्लस 1। इसको सॉल्व करो, 4 इंटू 3 इंटू 2 इंटू 2, इसका मल्टीप्लाई करो 12 24 48। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में अगर परफेक्ट क्यूब फैक्टर्स आपको बोला गया तो वो कितना होगा 48। ओके, क्वेश्चन में अगर परफेक्ट स्क्वायर रहता तो डिवाइड बाय 2 करते हैं, और परफेक्ट क्यूब बोला गया है तो डिवाइड बाय 3। ठीक है, नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स कितने हैं, या प्राइम आप डिवाइजर बोल सकते हो, फैक्टर एंड डिवाइजर बोथ वर द सेम थिंग। सपोज n कोई नंबर है, सो अब देखते हैं टू फाइंड नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स। कोई भी नंबर में कितने नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स है, कितने प्राइम फैक्टर्स है उस नंबर में वो बताना है। तो आप सिंपली क्या करो, वो नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालो, उसका एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख दो। प्राइम फैक्टर्स वही हो जाएंगे जो भी उसका पावर में जो नंबर रहेगा उसको आप सिंपली ऐड कर दो, वही आपका प्राइम फैक्टराइजेशन हो जाएगा। उतने नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर है उस नंबर में। ओके, सपोज मैं एक एग्जांपल ले लेती हूँ, n इक्वल टू ले लिया 12 के पावर में 20 है। ठीक है, अब देखो ये क्या हो गया,
सबसे पहले कोई भी उसको क्या मैं बोली प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, तो 12 का जब करते हैं 2 6 टाइम्स, 2 3 टाइम्स, ये हो गया। तो क्या आ गया, 2 के पावर में 2 है और 3 के पावर में 1 है। तो अगर सिर्फ 12 रहता, ओनली 12, सिर्फ हम लोग को मान लो n इक्वल टू 12 रहता, उसमें कितने नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर है अगर बोला जाता, तो सिंपली हम लोग क्या करते, 2 + 1 ऐड कर देते तो 3 निकल जाता अगर बोला जाता नंबर। सो इसमें क्या देखिए, n अगर 12 है, अगर सिर्फ 12 का बोला जाता कि नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर 12 में कितने हैं, तो वो क्या आ जाता 3। ठीक है, क्या किया, सिंपली उसकी पावर को ऐड कर दिए, क्या है पावर में 2 है प्लस 1 ऐड कर दिया। ठीक है, अब ये 12 के पावर में 20 है, इट मींस 12 कितना टाइम्स है, 20 टाइम्स है, 12 × 12 × 12 इस तरह से है ना। तो देखो एक 12 का प्राइम फैक्टर कितने आए, 3, तो इसको लिख सकते हैं, एक 12 रहता तो 3 आ जाता। अब उसके पावर में 20 यानी 12 कितने टाइम्स है, 20 टाइम्स है, इंटू 20 इक्वल टू क्या हो गया 60। तो अगर मैं बोलूं नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स इन दिस नंबर 12 टू द पावर 20, तो उसके कितने नंबर ऑफ प्राइम फैक्टर्स हो जाते हैं, 60। ओके, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। सो आज के लिए बस इतना ही। आज मैंने 11 टाइप्स के क्वेश्चंस बताए, उसमें टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स, टोटल नंबर ऑफ इवन एंड ऑड फैक्टर्स, सम ऑफ ऑल ऑड फैक्टर्स बताया, देन प्राइम फैक्टर्स, इस तरह से 11 टाइप के क्वेश्चंस बताएं। सो आई होप यू लाइक इट एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब माई चैनल। इसी तरह से मैं मैथ्स के ट्रिक्स के वीडियोस लेके आऊँगी। I hope you like it and stay tuned with my channel. That's all. Thank you.